कॉरेक्स भयानक साइड इफेक्ट पता है नहीं पता है तो इस वीडियो तो बनी रही 20 सेकंड के अंदर मैं इसका भयानक साइड इफेक्ट बताऊंगा। फर्स्ट में इसको बात करूंगा, इसका पूरा जो नाम है कॉरेक्स डीएस नाम है। डॉक्टर हाइड्रोक्लोरामाइन मिलेट जो होता है ये हमारी सूखी खांसी में काम आता है। फाइजर कंपनी ने इसको बनाया है। 140 रुपये इसका एमआरपी है। ये हर एक मेडिकल स्टोर में आपको इजीली मिल जाएगा, लेकिन लेने से पहले एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करना जरूरी होता है। लेकिन इसका भयानक जो साइड इफेक्ट नहीं आएगा, ये पुराने वर्जन में होता था, अभी भी होता है, बट ये जो नया आया है इसमें तो डॉक्टर में जुड़ा गया है, इसमें अल्कोहल फ्री है, लेकिन डॉक्टर चलाना जरूरी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब।